दक्षिण भारत की सबसे बड़ी पर्वत श्रेणी कौन सा है? आनाईमुडी। ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितना है? 3900 किमी। नंगा पर्वत श्रेणी कौन सा राज्य में स्थित है? जम्मू एंड कश्मीर। अंडमान और निकोबार द्वीपों में कौन सा जनजाति वास करते हैं? ओनगे। कौन सा नदी को केरल की जीवन रेखा कहा जाता है? पेरियार। कांचनजंगा कौन सा राज्य में स्थित है? सिक्किम राज्य में स्थित है। कौन सा राज्य रबर उत्पादन में प्रथम स्थान पर है? केरल। मानसून शब्द को किसने जारी किया था? अरब के लोगों ने। मानसून में किस प्रकार के हवा चलती है? सामूहिक हवा चलती है। भारत में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। कब विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है? जुलाई 11 को। भारत की पहली हवाई अड्डा कौन सा है? जुहा हवाई अड्डा। भारत में कितने करेंसी प्रिंटिंग प्रेस है? 4। आरबीआई ने सबसे पहले कौन सा नोट छापा था? ₹5 का नोट छापा था। भारतीय बिस्मार्क किसे कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारत का पहला सुप्रीम कोर्ट कहाँ था? कोलकाता में। भारत में स्वच्छ भारत मिशन कब शुरू हुआ था? 2014 को। भारत के हीरे के शहर किसे कहा जाता है?
गुजरात के सूरत को किस देश में सांप नहीं है? आयरलैंड। भारत के मैनचेस्टर किस शहर को जाना जाता है? अहमदाबाद। असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1921 को। भारत में अभी कितने हाई कोर्ट है? 25 हाई कोर्ट है। कौन सी झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है? संभर झील।